हेलो दोस्तों, मेरा नाम प्रवीण सोनी है। आज हम आपको एसी की यूनिवर्सल पीसीबी के बारे में जानकारी बताने जा रहे हैं। ये जो कबर्ड पे जो रखी हुई है 1.5 टन की यूनिवर्सल पीसीबी है और ये जो खड़ी रखी हुई है ये 2 टन की पीसीबी है। ये जो 1.5 टन की पीसीबी का प्राइस है 900 रुपये और 2 टन की पीसीबी का प्राइस है मात्र 1000 रुपये। हमारी शॉप का नाम है सनशाइन एयर कंडीशनर। पता है गेंदा चौक रिमोन होटल के पास। आप अगर हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें।